जय हिंद दोस्तों, ड्रीम ऑफिसर चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद है आप बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों, आपकी सीआरपीएफ एचसीएम की टाइपिंग चल रही थी, तो उसी के संबंध में एक नोटिस आया है आपका। उसी के बारे में इस वीडियो के माध्यम से आपको बताना था। तो चलिए देखते हैं उस नोटिस में क्या है। मैं एक बार आपको पढ़ के बताता हूँ। इसमें आपको दिया है, इट इज अगेन इन्फॉर्म दैट स्किल टेस्ट फॉर एचसीएम एज हैज स्टार्ट वाज 4/12/2023। शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट हु वर कॉल्ड ऑफ 4/12/23 से 13/12/23 तक could not appear in skill test on scheduled date to technical problem in the website and inability to download the admit card can appear for skill test PST DV at the same venue on 15/12 to 16/12। तो इसमें आपका दिया गया है कि जो आपके DVST और आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और आपका जो टाइपिंग, जो सभी चीज़ एक साथ की जा रही थी, टाइपिंग आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो कराया जा रहा था, उसमें वो आपका शुरू हुआ 4/12/2023 से और आपका 13/12/2023 तक चला। तो इस नोटिस के माध्यम से ये बताया गया है कि जिन स्टूडेंट का किसी कारणवश टेक्निकल इशू, किसी के एडमिट कार्ड ना निकल पाए हो या कोई टेक्निकल प्रॉब्लम हो गई हो वेबसाइट में, वहाँ पर जाकर ना आपका हो पाया हो, तो उनके लिए दोबारा से वेबसाइट पर उनके एडमिट कार्ड डाले गए हैं। वही आपकी जगह होगी जहाँ पर आपका पहले सेंटर आया था। तो आप जो भी स्टूडेंट, ऐसा स्टूडेंट रह गया हो, तो वह अपना डीवी और अपनी टाइपिंग जो भी आपका प्रोसेस था वो जाके दोबारा उसी सेंटर पर कर सकते हैं। और ये आपका 15 और 16 दिसंबर तक होगा, उसके बाद नहीं होगा। तो ये आपके लिए बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि दोबारा से खुद बुला रहे हैं तो बहुत बड़ी बात है। नहीं तो बच्चे बहुत होते हैं जो हो गए सो हो गए। तो आपका अगर किसी टेक्निकल इशू या प्रॉब्लम के कारण आपका डीपीएसटी रह गया हो, तो आप अपना डीपीएसटी जाइए, एडमिट कार्ड डाउनलोड करिए और 15 और 16 दिसंबर को करा लीजिए। यही आपके लिए इन्फॉर्मेशन थी। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑन कर लें, जिससे आपको सभी ऐसी जानकारी के नोटिफिकेशन मिलते रहे। फिर मिलते हैं ऐसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।